we are going to discuss symbolic interactionism. This one is a second sociological perspective. We have three sociological perspectives: functionalist, symbolic interactionist, and the third one is the conflict theory. Now we are moving toward the second, which is the symbolic interactionism. Symbolic interactionism is influenced by the Charles Cooney and the William Thomas and George Herbert Mead. These are the influencer and contributor of this theory. What interactionists said about symbolic interactionism is a view that relate with the symbols attached with some meanings on the basic social life. Through the use of the symbols, signs, and the gestures and the non-verbal signs, we are able to understand the relationship between men to men and between the society. How we coordinate with each other, how we make our social life possible, and how to develop the sense of belongingness with each other. All these are recognized and identified by the different symbols and signs used in a society. So you can say that this symbolic interactionism is a macro level sociology in which we try to understand the individual level, the symbols, from the symbols and the signs, from the body language, from the gestures, from the logo, sign, dress up, dress code, cultures. All these non-verbal signs, values and belief shows the which type of society it is. We can say that social interaction, in order to explain society as a whole, exchange of symbol between the individual in social interaction and human is in this society as a meaningful object. Object include material one, all those action, non-verbal gestures, and that relate the too much meaning and associated meaning with them. So symbols we have sharing meaning socially are like a salute, doing making some tattoos, and wearing up some dress code. So these are the signs which reflect the type of society, right? Ye non-verbal signs mein symbols aa jate hain aur values and beliefs aa jate hain jisme bahut sare view point of view. ड्रेस कोड आपका फिजिकल मटेरियल में अटायर आ जाता है, सनग्लास जो है, शर्ट, स्कर्ट, स्लीव शर्ट, टाई, सूट, कुर्ता, ये सब आपके जो है ये ड्रेस कोड जो आपको रिप्रेजेंट करते हैं कि फ्रॉम विच सोसाइटी यू आर बिलोंग टू. इसी तरीके से अभी हम लेटर ऑन देखेंगे कि गॉफमैन किस तरह से इसको ड्रामाटर्जिकल अप्रोच के साथ रिप्रेजेंट करता है. सो So symbolic interactionism, it means they can interpret for themselves the symbol they receive in their daily life and attach their own meaning to them. जैसे कि एग्जाम्पल दी हुए कि एक शख्स जो है वो अपने फेम के लिए वाइल असेंबलिंग में डेडिकेट है और हर लाइफ में चैरिटेबल वर्क इन डेवलपिंग कंट्री. अब वो चैरिटी के साथ काम कर रहे हैं तो वो क्या शो कर रहे हैं कि वो एक ह्यूमनिस्ट है और एक जो है वो सेंस ऑफ जो है वो एसोसिएशन विद अदर्स है, हेल्पिंग अदर्स है. इस तरह से एसेंशियली हाउ वी एज इंडिविजुअल इंटरप्रेट व्हाट वी ऑब्जर्व इन द सोसाइटी, नॉट सोसाइटी इंस्टीट्यूशंस. तो ये इंटरप्रिटेशंस उनके एक्शंस के साथ और इंटरप्रिटेशंस जो है वो ये उनकी कितनी पीपल जो है वो किसको डिसओबे कर रहे हैं, किस चीज़ को रिस्पेक्ट कर रहे हैं और किस तरह से रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, तो ये सब हमें सिम्बोलिकली एसोसिएट होकर पता लगता है. फॉर दिस रीजन इट फोकस योर रिसर्च ऑन द ह्यूमन माइंड रादर देन ऑन द स्ट्रक्चर इन अ सोसाइटी. तो ये जो पर्सपेक्टिव है ये ह्यूमन माइंड को रीड करता है, अंडरस्टैंड करता है कि यहाँ से मुराद क्या है और ऑब्जर्व करता है ह्यूमन को कि हाउ पीपल इंटरप्रेट एंड डिफाइन देयर सोशल रियलिटी, हाउ द पीपल कंस्ट्रक्ट द सेंस ऑफ सेल्फ एंड शेयर्ड मीनिंग, दैट वन इज द रियल reality. So human behavior is observed, which is influenced by different meanings for the signs and symbols, and it mainly focus on the change, and many social expectations are determined through the symbols. Social interaction
पे ज़्यादा बात हो रही है, तो इसको क्यों हाईलाइट किया गया है? स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन एवरी डे लाइफ एंड द काइंड ऑफ सोशल इंट्रैक्शन दैट आर टेकिंग प्लेस, दैट मीन्स व्हाट के जो हम इंट्रैक्ट करते हैं, विच टाइप ऑफ इंट्रैक्शन वी आर गोइंग पे, और इससे मीनिंग हमारी एसोसिएट होती है, डिज़ाइन होती हैं, जेस्चर्स, पोस्चर्स, नॉन वर्बल साइन, ये डिसाइड करते हैं कि यहाँ पे जो एक्शन है उसको किस तरह से इंटरप्रेट किया जाएगा। तो सिंबॉलिक इंट्रैक्शनिज्म में सिंबल्स एंड साइन को स्टडी करना, उसके बाद मीनिंग डेवलप करना अबाउट द वर्ल्ड और फिर उसको कम्युनिकेट करना और ह्यूमन बिहेवियर को अंडरस्टैंड करना, तो ये हमारे रिलेटिव्स हैं, ये नॉन रिलेटिव्स हैं, ये जो भी रिलेशनशिप है, सोशल रिलेशनशिप है, वो सब कैसे हमें पता लगेगा कि हाउ दे वी रिलेट एंड एक्ट टुगेदर, ये सब उनकी एसोसिएशन जो है वो उनके डिफरेंट एक्शन और सिंबल्स एंड साइंस होगा। तो स्टडी क्या करती है, फेस टू फेस इंटरेक्शन रिलेशनशिप को स्टडी करेगी और जो इंटरेक्शन परस्पेक्टिव है वो फोकस करते हैं इंटरेक्शन के ऊपर, सोशल इंटरेक्शन के ऊपर, वन टू वन, मैन टू मैन, मैन टू सोसाइटी, और जो हमारे अराउंड सिंबल्स होते हैं कि किस तरह का खाना खाया जा रहा है, किस तरह के ड्रेसअप किए जा रहे हैं, किस तरह के कल्चर स्पोर्ट्स पसंद करते हैं, कौन से आजकल मूवी कॉन्टेंट पसंद हैं, लोगों को मीम्स किस तरह के नज़र आ रहे हैं, लोगों की हॉबीज क्या हैं, ये जो सिंबल साइंस है इससे हमें अंदाज़ा लगता है कि हमारी सोसाइटी का जो रुझान है, आइडियोलॉजी है, बिलीव्स हैं, वैल्यूज हैं, वो क्या हैं। तो ये जो पर्सपेक्टिव है वो हमें एक इंट्रैक्शन की बेसिस के ऊपर कि किस तरह मीनिंग्स जो है वो एसोसिएट करते हैं। तो इट इज़ वेरी यूजफुल फॉर अंडरस्टैंडिंग वाई एंड हाउ वी इंटरेक्ट विद ईच अदर, कि हम रोज़मर्रा के मामला में एक दूसरे के साथ किस तरह से गुजर बसर करते हैं, रहन सहन करते हैं, किस तरह से रिलेट करते हैं, और इसी से हमें अंदाज़ा लगता है कि हम इस सोसाइटी के साथ बिलोंग करते हैं। हर्बर्ट मी जो है इस बात को कैसे कहते हैं, वो किस तरह डिफाइन करते हैं कि सोसाइटी इज द सम ऑफ इंट्रैक्शन ऑफ इंडिविजुअल एंड द ग्रुप, और इसी बात को कहते हैं, इन अदर वर्ड्स, इंट्रैक्शन इज अ कम्युनिकेशन बिटवीन टू और मोर इंडिविजुअल, यानी कम्युनिटीज ऑफ जो है कम्युनिकेशन और इंट्रैक्शन के दरमियान ही हम अंदाज़ा लगाते हैं कि किस तरह से डेवलप हो रही है, और जितने भी सिंबल्स हैं ये सब इंस्ट्रूमेंटल हैं जिसके जरिए हम मीनिंग्स को ड्राइव करते हैं। अरविंद गॉफमैन का ये कॉन्सेप्ट बहुत ज़बरदस्त है समझाने के हिसाब से कि ड्रामेटर्जिकल अप्रोच बिल्कुल जस्ट लाइक अ थिएटरल परफॉर्मेंस है, एक स्क्रिप्ट होता है और स्क्रिप्ट को फॉलो कर रहे होते हैं लोग, और जो स्क्रिप्ट लिखा होता है उसमें जो है वो एक्ट करता है, और जो एक्शन है उससे हमें अंदाज़ा होता है कि वो जो इंडिविजुअल है वो मल्टीपल रोल्स परफॉर्म कर रहे हैं जो उसको लिखा गया है, और जैसे चेंज होगा उसकी, इसी तरह से सोशल सेटिंग्स में भी हमारे पास ये डिफरेंट स्क्रिप्ट, डिफरेंट रोल्स हैं और हम परफॉर्म कर रहे हैं, और इस तरह से जो हमारे रोल्स, हमारे एक्शन ही हमें बताते हैं, जैसे कि एक एक्टर की परफॉर्मेंस बताएंगे कि वो कितना अच्छा एक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो रोल्स कैसे हैं, असाइन होते हैं, यानी अकॉर्डिंग टू द स्क्रिप्ट होते हैं। तो अरविंद गॉफमैन ने इसको बिल्कुल एक सिम्बोलिकली समझाने की कोशिश की है, एवरी डे फॉर्म ऑफ सोशल इंट्रैक्शन टू एक्सप्लेन सोसाइटी एज अ होम, ह्यूमन व्यू एज लिविंग इन अ वर्ल्ड ऑफ मीनिंगफुल ऑब्जेक्ट। तो ये जो हमारे अराउंड सब कुछ है उसके पीछे कोई ना कोई सपना, कोई मायने हैं, जैसे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है, जेस्चर, फेशियल एक्सप्रेशन, पोस्चर, इन सब के अंदर कोई ना कोई मायने यूज़ किए जाते हैं कि हम किस तरह से सलाम बोलते हैं या किस तरह से हमारा जो है वो फेस एक्सप्रेशन है, थम अप कैसे करना है हमने, हमें किस तरह से हम मोटिवेट करते हैं। तो सोशली हमारे पास दो तरह के फैक्ट्स हैं, सिम्बोलिकली मटेरियल है और कुछ नॉन मटेरियल। मटेरियल के अंदर आपके अंदर पॉपुलेशन आ जाएगी कि रूरल अर्बन और किस तरह के लोग रहते हैं, किस तरह के स्ट्रक्चर्स हैं, जोग्राफिकल लोकेशन क्या है, वेल्थ किसके पास कितनी है। नॉन मटेरियल फैक्ट्स में नॉर्म्स, वैल्यूज, स्टेटस, बिलीफ, कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन, आइडियोलॉजी, ये सब नॉन मटेरियल फैक्ट्स में शो होंगे। सिम्बोलिक इंट्रैक्शन जो है वो क्या है, सिम्बोलिक मीनिंग जो है या सोशल रोल जो होते हैं वो इंट्रैक्शन के जरिए होते हैं, यानी इंडिविजुअल और सोसाइटी इस तरह से लिंक कर रही है। जब भी मैंने कहा कि ये माइक्रो सोशियोलॉजी है और सोसाइटी कंसिस्ट ऑफ मेनी स्मॉल थिएटर, छोटे छोटे थिएटर की तरह, वे पीपल एक्ट वेरियस सोशल रोल, अपने अपने रोल परफॉर्म कर रहे हैं। चेंज अकर व्हेन एक्टर इम्प्रोवाइज ऑन द बेसिक स्क्रिप्ट।
How we can conclude it, it is like a small theater, and where the people act a different role and change occur when the actor improvise on the basic script. So in that society, everyone is performing a theater, and everyone has different role, and due to their action and performance, we have to be better understand the human interaction within the society and understand the society in that relationship with each other through the symbols and the sign. So okay, fine. Now the next one is conflict theory. According to conflict theory, society is viewed as composed of groups competing for the scarce resource. This is the history of the class struggle, according to the Karl Marx. Karl Marx says that it is a struggle between the two bourgeois and the proletariat. The small group of capitalists who own the means of production, and the next proletariat, the masses, the labor, the worker, who are completely exploited by the capitalist. This one is a contemporary theory, and now this one is this theory is related with the conflict between the power and the authority. So what they say, Karl Marx view the history as a clash between the conflicting ideas and the force. It is a struggle between from the lower class to the middle to the top class, from the have not to the have. They all are struggling to get the material resources. Karl Marx believed that the conflict produces a social change and the betterment society. There is necessary, we need a conflict, we need a change, and society exists with that conflict. A lot of conflict are there, not only the material, the financial conflict are there, religious conflict are there, ideological conflict are there, gender conflict are there, many other discriminatory conflict are there, and due to this conflict, society exists. And these all ideas is combined from the philosophy, history, social sciences into a new form of theory, which is called the conflict theory. So here is the main idea that power is the core of all social relationship, power and the authority. Where the power has, where the authority has. So Marxism believes that power is gained through the economics, in economics condition. So capitalists have the power, capitalists have the material. How much resources do you hold? How much wealth you are producing? So it gained the power. It gained the power. Isko samjhane ke liye wo superstructure, base structure aage humne discuss karenge. So economic struggle hai, have or have not ke darmiyan. So Karl Marx ne apni is conflict theory ke andar jo प्रॉब्लम रेस की है सोसाइटी में, वो है अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज, और यही वजह बनती है एक कॉन्फ्लिक्ट की. और ये जो कॉन्फ्लिक्ट है बेसिकली रिसोर्सेज को कंट्रोल करने के लिए, और रिसोर्सेज जिसके पास जितने ज़्यादा रिसोर्स होंगे उसके पास उतनी पावर एंड अथॉरिटी होगी, और वो सोसाइटी को डिक्टेट करता है, वही सोसाइटी को रन करता है. और दूसरा जो है वो स्ट्रगल करता है कि वो भी उस हैव नॉट से निकल के उस हैव की कंडीशन पे आ जाए. तो ये जो सोशल कॉन्फ्लिक्ट जो थ्योरी है कार्ल मार्क्स की, वो क्या कहता है कि फ्रेमवर्क ऑफ बिल्डिंग थ्योरी दैट सी सोसाइटी एज एन एरेना ऑफ इनइक्वालिटी दैट जनरेट कॉन्फ्लिक्ट एंड चेंज. व्हिच टाइप ऑफ इनइक्वालिटी इज एन इकोनॉमिक इनइक्वालिटी. सो अब हमने आप जैसे कहा कि एक नहीं बल्कि बहुत सारे फैक्टर्स हमें नज़र आ रहे हैं कॉन्फ्लिक्ट के, जिसमें क्लास सिस्टम है, रेसिज्म है, एथनिसिटी, जेंडर, इनकम, एज, रिलीजन, कॉन्फ्लिक्ट हमें नज़र आते हैं. सोशल कॉन्फ्लिक्ट जो है, ये जो अप्रोच है, ये बताती है कि एक ऑनगोइंग कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द डोमिनेंट एंड द डिसएडवांटेज कैटेगराइज ऑफ द पीपल. कि एक वो है जिसका इस्तेमाल किया जाता है, वो डोमिनेटिंग वन है जो दूसरों को इस्तेमाल कर रहा है, एक्सप्लॉइट कर रहा होता है. तो ये जो सोसाइटी है किस तरह से जो है वो डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म जो एक फिलोसफिकल कॉन्सेप्ट है, ये जो हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड है सोसाइटी, वो इस तरह से इवॉल्व होती चली जा रही है कि वो मटेरियल की स्ट्रगल है, स्ट्रगल बिटवीन द क्लासेस टू रेजिस्ट एंड ओवरकम अपोजिशन ऑफ द अदर क्लासेस.
एक क्लास से दूसरी क्लास यानी बेटर पोजीशन में आने के लिए हाउ मच रिसोर्सेज हाउ मच मटेरियल डू यू हैव टू अचीव देयर। तो बेसिकली जो सोसाइटी है उसकी डेफिनेशन अकॉर्डिंग टू कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी क्या बनती है कि सोसाइटी इज द रिजल्ट ऑफ कंटिन्यूस क्लास स्ट्रगल। जितनी जिद्दोजहद है ये भाग दौड़ है ये सब एक क्लास स्ट्रगल के दरमियान है, थर्ड क्लास से सेकेंड क्लास, सेकेंड क्लास से अपर क्लास यानी अपर क्लास। सो कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी में ऐसा से सोसाइटी इज द रिजल्ट ऑफ कंटिन्यूस क्लास स्ट्रगल और मार्क्स का बिलीव ये कि जो वर्कर्स वुड बिकम अवेयर ऑफ दिस एक्सप्लॉयटेशन यानी क्लास कॉन्शियसनेस क्रिएट हो, और कार्ल मार्क्स का एक आइडियल सोसाइटी वो होगी जो क्लासलेस सोसाइटी हो जिसमें ये डिफरेंसेस ना पाए जाए। और यही सोशलिस्ट कॉन्सेप्ट आगे जाके कम्युनिस्ट सोसाइटी का कॉन्सेप्ट बना, और जो इस तरह का रेवोल्यूशन हमें नज़र आता है रशिया में, क्यूबा में, चाइना में, वियतनाम में, जो है हमें ये कम्युनिस्ट रेवोल्यूशन दिखा जो कार्ल मार्क्स की थ्योरी से काफ़ी इन्फ्लुएंसिंग थे। तो ये जो कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी है किस तरह से हमें बता रही है कि ये कंपटीशन क्रिएट करते हैं, एक चेंज क्रिएट होता है सोसाइटी के अंदर और एक भागो दौड़ रहती है रिसोर्स की। इस तरह से अगर और डिफरेंसेस की बात करें तो ये जो मॉडर्न पर्सपेक्टिव है कॉन्फ्लिक्ट के अंदर वो फेमिनिज्म पर्सपेक्टिव है जिसमें पेट्रियार्की और मैट्रियार्की जो है बिटवीन यानी मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी जो है और फीमेल डोमिनेटिंग सोसाइटी के दरमियान जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है, जो पावर और रिस्पेक्ट एंड मनी, ये जो कौन डोमिनेट करेगा, मेल डोमिनेट करेगा फीमेल डोमिनेट करेगी, ये जो बहस वासा है ये भी एक कॉन्फ्लिक्ट, इससे भी सोसाइटी के अंदर जो एक कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन क्रिएट होती है, ये मॉडर्न पर्सपेक्टिव है। इसी तरह हम बात करते हैं इसको समझाने के लिए यूँ समझे कि जो टॉप मोस्ट एलीट क्लास है, पावरफुल एलीट है, जो कैपिटलिस्ट है, ये सोसाइटी में जो है वो डोमिनेट कर रहे हैं और ये जो है वो डिफरेंट इंटरेस्ट के साथ और ये सब भाग रहे हैं दौड़ रहे हैं जो वर्किंग क्लास है किसी न किसी एक रिवॉर्ड के लिए, प्राइस के लिए, ताकि वो अपनी लाइफ में जितनी भी उनकी सोशल लाइफ है उसमें कोई ना कोई उनके इंटरेस्ट है, और वो जो इंटरेस्ट है वो बेसिकली उस इकोनॉमिक गोल को अचीव करने के लिए। और ये वर्किंग क्लास भी चाहती है कि भाग के वो भी एलीट क्लास में आ जाए क्योंकि वो डोमिनेट हो जाए, और ये सिलसिला इस तरह का पूरा एक मैकेनिज्म जो है वो चलता रहेगा, यानी एवरीवन इज ट्राई टू कम्पीट एंड स्ट्रगल फॉर द फॉर अ ट्रॉफी फॉर द रिवॉर्ड। तो अगर आप देखें पूरे माशरे को तो माशरा कुछ इस तरह से बना है कि जो बॉटम अप है, बॉटम डाउन है, वहाँ पे फोर्स ऑफ प्रोडक्शन, रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन है यानी लेबर फोर्स है, और जो है वो बिल्कुल वो एक मटेरियल लाइफ की तरफ जा रही है, यानी वो पैसा गेन करने के लिए काम करते चले जा रहे हैं या प्रोडक्शन कर रहे हैं कुछ की मटेरियल। उससे ऊपर जाएं तो जितनी भी आइडियोलॉजी है, बिलीव है, वैल्यू है, अवेयरनेस है, एजुकेशन है, ये सब सुपर स्ट्रक्चर के पास है और इसी से वो सारी चीज़ें जो है वो कंस्ट्रक्ट की जाती हैं। लेकिन जो ज़माने में जिस माशरे में जिस तरह की गुड्स वेल्थ प्रोड्यूस होती हैं तो वैसा ही लेबर को ट्रेन किया जाता है, वैसे ही एजुकेशन सिस्टम उनको तैयार करके लेकर आता है ताकि वो मशीन का वो एक पुर्जा बन जाए और वापस से उस मशीन का पार्ट बन के और वो एक आउटपुट करें। ये जो बेस स्ट्रक्चर है ऊपर सुपर स्ट्रक्चर है, बेस स्ट्रक्चर बेसिकली गुड्स मटेरियल प्रोड्यूस कर रहा है और जो सुपर स्ट्रक्चर है यानी आइडियोलॉजी है जिसमें आइडियाज, बिलीव, वैल्यूज, ये सब डिसाइड सुपर स्ट्रक्चर की तरफ से। तो हम इस तरह से अगर हम तीनों पर्सपेक्टिव को अगर कंक्लूड करें तो हमें आपके सामने नज़र आते हैं कुछ बुलिश पॉइंट नज़र आते हैं कि फंक्शनलिस्ट क्या है, मैक्रो लेवल है, कॉन्फ्लिक्ट देखें तो ये भी मैक्रो लेवल है क्योंकि एज अ होल बात हो रही है, और सिम्बोलिक जो है वो माइक्रो है क्योंकि इंडिविजुअल को ऑब्जर्व कर रहे हैं। फंक्शनलिस्ट का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है कि सोसाइटी जो है वो आर वर्किंग टुगेदर, इंटरडिपेंडेंट हैं एंड दे ऑल आर रिलेटेड विद ईच अदर, व्हेन द ऑल पार्ट ऑफ द सोसाइटी परफॉर्म देयर फंक्शन तो सोसाइटी स्टेबल रहेगी। कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी क्या कहती है कि बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट एग्जिस्ट ड्यू टू व्हाट, ड्यू टू स्ट्रगलिंग ऑफ द रिसोर्सेज, और ये जो क्लास डिफरेंस है यही सोसाइटी की एग्जिस्ट
की वजह बनती है जिसमें एवरीवन इज ट्राइंग टू विन टू कंपटीशन टू गेन द मटेरियल सोर्सेज क्योंकि वही डोमिनेट है एलीट क्लास सुपरस्ट्रक्चर क्लास. अच्छा जी, सिम्बोलिक इंटरैक्शनिज्म ये क्या है? ये सोसाइटी का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि वी कैन अंडरस्टैंड द सोसाइटी बाय द सिंबल साइंस नॉन वर्बल साइंस और उसको हम इंटरप्रेट करते हैं. फिर इस तरह सोसाइटी सोसाइटी में क्या कुछ पेरिट्रेट हो रहा है, कैसे आइडियोलॉजी कैसे कल्चर प्रमोट हो रहा है. अच्छा अब मैं इसमें एक कॉन्सेप्ट अप्लाई करता हूँ. अगर हम डिफरेंट पर्सपेक्टिव के अंदर हम क्राइम पॉवर्टी हम जो है अप्लाई कर सकते हैं. जैसे अब हमने होमलेसनेस, अब होमलेस फॉक्सलेस क्या कहेंगे? होमलेस होने की सबसे बड़ी वजह ये है कि सोसाइटी के सारे लोग अपना अपने हिस्से का काम परफॉर्म नहीं कर रहे. अगर ऐसा होगा जैसे फैमिली भी इंस्टीट्यूशन है वो अपना काम परफॉर्म नहीं कर रही है, एजुकेशन भी अपना इंस्टीट्यूशन है वो अपना काम परफॉर्म नहीं कर रही है, तो हेल्थ इस तरह हर इंस्टीट्यूशन जितने भी सोसाइटी के कॉम्पोनेंट हैं अगर वो अपने हिस्से का काम परफॉर्म नहीं करेगी तो फिर लोग होमलेस हो जाएंगे. ये रीज़न कॉन्फ्लिक्ट कहेगा कि होमलेस होने की वजह क्या है कि जो लोग अंडरडॉग्स होंगे जो लाइफ गुजार रहे हैं और वो अपनी बेसिक नेसेसिटीज को अचीव नहीं कर पा रहे और जो वो मींस ऑफ प्रोडक्शन का पार्ट ही नहीं बन पाएंगे जो कि कैपिटलिस्ट सिस्टम का हिस्सा है लेकिन वो स्ट्रगल नहीं कर पा रहे तो वो फेल हो जाएंगे और फिर वो क्लासलेस क्लास के अपनी क्लास पोजिशन नहीं बना पाएंगे और इस तरह से कोई प्रॉपर्टी पजेस नहीं कर पाएंगे, रिसोर्स नहीं होंगे उनके पास. अच्छा, सिम्बोलिक इंट्रैक्शनिज्म के अकॉर्डिंगली होमलेस कौन है? तो वो कहेंगे कि कल्चर देखना पड़ेगा, कम्युनिकेशन देखना पड़ेगा कि ड्यू टू द कल्चर एंड कम्युनिकेशन वे ऑफ होमलेस पीपल, ये जो होमलेस पीपल हैं वो इसे कंसिडर किया जाता है. ये हमें उसके मीनिंग देखने होंगे कि उस सोसाइटी में जो है वो होमलेस समाज जो है वो यहाँ पे कौन लोग हैं, उनको किस जावी से देखा जाता है, क्या ये कोई हिप्पी हैं, क्या ये लोन रहते हैं, आइसोलेटेड हैं, क्या यहाँ होमलेस सम्राट यहाँ पे मीनिंग्स एंड इंटरप्रिटेशन जो हैं वो एसोसिएट होते हैं. तो हमने तीनों लेवल देखे. माइक्रो लेवल में बात की जिसमें स्मॉल ग्रुप्स की बात की जिसमें सिम्बोलिक इंटरनेशनलिज्म है. मैक्रो में हम एज अ होल स्टडी किया जिसमें कॉन्फ्लिक्ट हुई और फंक्शनलिज्म है. और एक ग्लोबली जब पूरे वर्ल्ड वाइड सिस्टम को देखते हैं कि पूरी दुनिया जो है एक ग्लोब एज अ ग्लोब एज अ ग्लोबल विलेज एज अ कम्युनिटी एंड सोसाइटी पूरी दुनिया की तो वो किस तरह से दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रही है और ये कर न्यू सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म हमें हम क्लियर करते हैं. तो आपने देखा तीनों पर्सपेक्टिव के दरमियान जो मेजर फर्क हमें नजर आ रहा है. आपने देखा कि important all these three concept and these three perspective are very important to understand the every topic of society. If we study the culture, if we study the crime, if we study the causes of other social issues, so we must better have better understanding of all these perspective first. ठीक है जी, तो फॉस्टर पर्सपेक्टिव को अगर हमने समअप किया तो हमने किस तरह से देखा कि फेल टू बी प्रॉपर टू चेंज और जो है इसमें सोशल ऑर्डर की बात कर रहे थे, बेसिक फुलफिलनेस की बात हो रही थी. अच्छा, इसी तरह से हम कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी की अगर बात करें तो कॉन्फ्लिक्ट थ्योरी जो है वो बात करेगी इसकी डोमिनेटिंग क्लास की और एवरीवन इज ट्राई टू डोमिनेट एट द एक्सपेंस ऑफ अदर और सोसाइटी जो है वो मेंटेन हो रही है पावर रिसोर्सेज के ऊपर कि हाउ मच रिसोर्सेज और जो चेंज है वो किस वजह से है वो रिसोर्स को गेन करने के लिए पोजीशन. सिंबॉलिक इंटरेक्शनिज्म की बात करें तो इसमें जो सोसाइटी की एक्सपेक्टेशंस हैं और सोसाइटी की रियलिटीज़ हैं वो डिटरमाइन किया जाएगा थ्रू द सिम्बोलिक इंटरेक्शन थ्रू द सिम्बोलिक एंड द सोशल interaction.